जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। यह अपील मैसूर के बंगलौर स्थित माननीय ब्रिटिश रेजिडेंट न्यायालय के अपर न्यायाधीश के 14/8/1940 के निर्णय और डिक्री के विरुद्ध है। उन्होंने बंगलौर के जिला न्यायाधीश के 20/11/1939 का निर्णय और डिक्री को उपांतरित कर दिया है। वादी का दावा उन चोटों की बाबत नुकसानी के लिए था जो उसे एक दुर्घटना में आई जब वह एक मोटर कार के यात्री के रूप में जा रहा था। उसने जे.जी. अन्नैया रेड्डी प्रतिवादी संख्या 1 एवं अपीलार्थी संख्या 2 के विरुद्ध जो कार चला रहा था तथा उसके पिता जे. सुब्बाया रेड्डी प्रतिवादी संख्या 2 एवं मूल अपीलार्थी संख्या 1 के विरुद्ध जो कार का स्वामी था वाद किया। सुब्बाया की मृत्यु 20/12/1940 को हो गई। अपीलार्थी 1 से 6 तक उसके विधिक प्रतिनिधि हैं। पैरा चेंज। तात्विक तथ्य इस प्रकार हैं। सितंबर 1937 में वादी जो मोटर इंजीनियर और सेल्समैन है इंटरनेशनल मोटर्स बंगलौर में एक पद के लिए बातचीत कर रहा था। उस फर्म का प्रतिवादी संख्या 2 स्वामी था और प्रतिवादी संख्या 1 उसमें नियोजित था। 27 सितंबर को जब वादी और फर्म के बीच प्रस्तावित करार का प्रारूप टाइप किया जा रहा था तब प्रतिवादी संख्या 1 वादी को एक स्कोडा कार में ले गया कि कार
का चलना उसे दिखाए विराम। कार चलाने के दौरान प्रतिवादी संख्या एक की एक दुर्घटना हो गई, जो कि प्रतिवादी संख्या एक की कौमा जो कार चला रहा था कौमा इस चूक के कारण हुई कि वह सड़क के आर डैश पार एक रुकावट को इतने समय से नहीं देख सका कि उससे बच सकता विराम। कार उलट गई और वादी के बाईं बाह में गहरी चोट आई विराम। अंत में उसे कोहनी के नीचे से काटना पड़ा विराम। निचले दोनों न्यायालयों का निष्कर्ष है कि दुर्घटना प्रतिवादी संख्या एक की उपेक्षा के कारण हुई और हमारी दृष्टि में यह निष्कर्ष कौमा जो प्रथमतः तथ्य का है कौमा स्पष्टतः सही है और माना जाना चाहिए विराम। विचारण न्यायाधीश ने प्रतिवादी संख्या एक के विरुद्ध 12,500 रुपये की नुकसानी की डिक्री पारित की कौमा किंतु प्रतिवादी संख्या 2 के विरुद्ध वाद खारिज कर दिया विराम। अपील में अपर न्यायाधीश ने नुकसानी बढ़ाकर 25,000 रुपये कर दी और प्रतिवादी संख्या 2 के विरुद्ध वाद खारिज करने की डिक्री उलट दी विराम। परिणामतः उन्होंने 25,000 रुपये और खर्चे की डिक्री दोनों प्रतिवादियों के विरुद्ध दे दी विराम। पैरा चेंज। हमें इसमें संदेह नहीं है कि अपर न्यायाधीश ने प्रतिवादी संख्या 2 को देनदार ठीक ही ठहराया विराम। जिस कार में दुर्घटना हुई वह उसकी थी और उसका प्रयोग
भी उसके कारोबार के संबंध में किया जा रहा था। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।